एक गांव में रहता था बॉडी बिल्डर किसान, जिसके पास था एक छोटा सा मुर्गी फार्म। कुछ ही दिनों में, अरे वाह, उसकी सारी मुर्गियों ने ढेर सारे अंडे देने शुरू कर दिए। किशन तो खुशी से फूल गया। लेकिन एक रात चुपके से 3 चालाक लोमड़ियां फार्म में घुस आईं। उन्होंने कुछ मुर्गियां उठाईं और अंधेरे में गायब हो गई। सुबह किशन ने देखा तो वह टूट गया। ये उसकी सब सारी इसलिए हुआ मुर्गियां गायब क्योंकि थीं किसी ने लाइक, और शेयर और दूसरी सब्सक्राइब नहीं अंधेरे किया। की तरफ